हेलो गाइस, बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं होम व्लॉग और मैं मिलाऊंगा अपने दोस्त से। होम व्लॉग में आपका स्वागत है। मेरे दोस्त आ चुके हैं। कैसे हो आप? बढ़िया। हम आपको शाम को बिल्कुल पेपर देने साइंस का। गाइस हम आ चुके हैं अभी स्कूल से और अब जाएंगे हम हमारे दोस्त हैप्पी से। तो पेपर हमारा तो अच्छा गया। अब हम जा रहे हैं हैप्पी के पास। तो गाइस हम आ चुके हैं हैप्पी के घर के पास। अभी चलते हैं हैप्पी को बुलाने। ऊपर जाना पड़ेगा। गाइस 2 जने जाएंगे हम ऊपर। ये इसका भाई है। ये देखो गाइस, तो गाइस इसका भाई ये है हैप्पी का नवी। और बुलाने जाते हैं हैप्पी। ये देखो हैप्पी काम कर रहा है। ये रोज काम करता है। स्कूल का काम कर रहा है। तो गाइस हैप्पी तो नहीं आएगा, वो तो अपने स्कूल का होमवर्क कर रहा है। और जा रहे हैं गाँव में घूमने। गाइस घूमने जाएंगे अभी। बंदे वाली साइड में तो रोज आ चुके हैं। चलते हैं और वो आ रहे पीछे पीछे हमारे पीछे आ रहे हैं। देख सकते हो कुछ। ये हमारा गुरुद्वारा गाइस। ये गुरुद्वारा गाइस रात को हम जाते हैं 7 बजे जाता है। बहुत अच्छा। और अब हम उनको पूरा लेक दिखाएंगे। हाँ ये देखो हमारे दोस्त भी आ चुके हैं। पीछे रह गए थे, वो आ चुके हैं। ये भाई छोटा गुरुद्वारा है। ये एक और गुरुद्वारा है। पे एक और दोस्त आ ये गया। हमारा दोस्त है गाइस। कैसे नाम? अंश है। अंश इसका नाम। तो गाइस अब जा रहे हैं हम खेतों की तरफ। अब हम अपने गांव के खेत दिखाएंगे। अभी चलते अभी हैं। आपको हम गांव की तरफ लेके चलेंगे, ठीक है? नया तो सब्सक्राइब एंड लाइक कर देना वीडियो आपको मिलती रहेगी और कमेंट करना। ये देखो तो हम ये वाली गली जा रहे हैं। ये वाली गली देख सकते हो, कुछ गाड़ी भी ये ट्रैक्टर का लाल घोड़ा। तो गाइस जा रहे हैं अभी। हम जा रहे हैं इस गली से इधर। हम जाएगा आज आपको दिखाएगा हम गांव के खेत। हमारी कनक लग चुकी है। हाँ कनक पकने वाले हैं। ये दिखा दो छोटा बड़ा। तो देखो भाई कहाँ जा रहा है? भाई कहाँ जा रहा है? जादू देखो उसके तरह। इसका नाक से धरती चाट रहा है। तो गाइस हम निकलना हमारे गेट से बाहर। ये गेट रहा, इससे बाहर निकला है हम। और ये देख सकते हो ये खेत ही है इधर सारे देख सकते हो। गाइस आपको हम दिखाते हैं। अगर आपको मिले तो हमारी वीडियो हमारे पास आ सकते हैं। ठीक है भाई जा रहे हैं। गाइस हम लोग चलते जा। सो गाइस ये हमारे दोस्त की घर की गली जा रही। वो देखो साइकिल खड़ी है। और ये रहा इसका घर है। गाइस मेरा घर है। किच्चू सिंह हमारे भाई किच्चू सिंह है। और चलते हैं हम और भाई खेतों की तरफ जा रहे हैं अभी। बाबा जी बोल चुके हैं। अब पाठ होगा। अब पाठ अल्लाह साहब का पाठ होगा। देखो गाइस घर बन रहा है। और ये तो बन चुका पहले। इसमें सभी वो बड़े हुए हैं। पापा ये काम तो गाइस जा रहे हैं। कुत्ता रहता है चेतावनी लिखी हुई है। यहाँ पे देखिए गाइस साइन बोर्ड लग रखा है। साइन बोर्ड चेतावनी। अब हम आपको गाइस कुत्ते दिखाएंगे। देख सकते हो कितने बड़े बड़े कुत्ते हैं। अभी जूम करके दिखाते हैं। ये देखो कितने बड़े बड़े। गाइस जैसे कि वो कुत्ता, एक ये रहा, एक वो नीचे भी बैठा है कुत्ता। ये देखिए गाइस कुत्ता क्या कर रहा है। ये 3 कुत्ते हैं गाइस, बहुत बड़े बड़े हैं। तो गाइस हम जा रहे हैं अभी खेतों की तरफ जा रहा है गाइस। आपको पता है गाइस मैं अपने ताऊ का खेत दिखाता हूँ आपको। ताऊ के खेत में दिखाऊंगा। गाइस लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना वीडियो। गाइस भूलना मत, हम इतनी मेहनत से ब्लॉग बना रहे हैं। ये हमारे गली का कुत्ता है गाइस। ये छोटे सरकारी कुत्ते। आपको हमारे गांव का बोर्ड भी दिखाएंगे। इसको इंडिया ये हमारे मोहल्ले का इंडिया गेट है गाइस। देख सकते हो।
गाइस हम चलते हैं। हमारे भी खेत है गाइस, पहली बात तो आपको हमारे खेत भी दिखा के लाएंगे, मेरे दोस्त के खेत हैं। हमको कल जाएंगे हम, कल का ब्लॉग कल का व्लॉग में आपको अच्छी अच्छी चीजें दिखाएंगे। एक वीडियो और आओगे जो उनसे हमारे गाँव का पूरा लाइक एंड नए नए यूट्यूब पे आए हैं गाइस, हमें लाइक एंड सब्सक्राइब करना। वीडियो हम रोज डालेंगे, होली का ब्लॉग आएगा, एक होली बाद देख लो सब, ठीक है। गाइस 4 तारीख की होली है, आपको एडवांस में स्कूल में मनाएंगे हम 28 तारीख को होली मनाएंगे, स्कूल में मना के आएंगे। 28 दिन का पेपर है, फिर सीधा 7 का पेपर है। ये देख सकते हो, ये देख सकते हो झंगोला का बोर्ड लग रखा है। आपको एड्रेस बता देते हैं। ये देखो गाइस, ये खेत है, देख लो आप, देखो एक टूल है, देखो सब ये खेत है गाइस। उधर भी देखो मार्केट फूल है, अभी फूल देख के आप दिखाएंगे। भाई आपको गेंदे का फूल दिखाएंगे हम। गेंदे के परली साइड लग रखा है, दिखाना कैमरा में, तो गेंदे का फूल लग रखा है। ये है वो मार्केट फूल, मार्केट फूल। मार्केट फूल है। और ये देखो सारे फूल ही फूल है आगे तक, कनक भी है बीच में। ये गेहूं गाइस यहाँ पे अगर आप आओगे, यहाँ पे ये टूवल गाइस छोटी है, ये देखो खूटी है, कुछ देख सकते हो। भाई आगे से गाड़ी आ रही है, सिर्फ गाड़ी आगे से हम फूलों के पास जाएंगे गाइस। फूल तुम तोड़ के दिखाएंगे। जा रहे हैं अभी। आपको हमारे खेत का कल ब्लॉग दिखाएंगे गाइस, कल आना। गाइस यहाँ पे टूवल भी है, यहाँ पे हम बहुत नहाते हैं। गाइस अब और ब्लॉग डालेंगे, बहुत ज्यादा ब्लॉग डालेंगे, सपोर्ट करोगे तो। ये टूल भी है गाइस। हम आते हैं गर्मियों में, इसमें नहाने आते हैं। साफ पानी है। साफ पानी है, बहुत अच्छा पानी, देख सकते हो कुछ पानी भी बहुत अच्छा है। और देखो फूल, ये रहा गेंदे का, गेंदे का फूल है गाइस, मार्केट फूल, मार्केट फूल है गाइस। गाइस कुत्तों को पता चल गया। तो हमारे भी कुत्ते लगने वाले हैं गाइस, ये दिखाओ। ये देखो कुत्ते आ रहे हैं, कुत्ते। अब देखो अब क्या होगा। मार्केट फूल है ये, मार्केट फूल है। एक ले गया, बस एक दिखाना मार्केट फूल कैसा होता है। ले आ। गाइस मार्केट फूल ऐसा होता है, हमारे गांव में ज्यादातर यही उगाए जाते हैं। और गेंदे को उगाए जाते हैं। हाँ गेंदे के भी उगाए जाते हैं। गेंदे के भी गाए जाते हैं। और ये देख सकते हो पीछे गेंदे के फूल हैं। और पीछे देख रहोगे आप, बहुत बड़े बड़े टावर हैं, मेरे घर के पास हैं। आपको मैं अपने घर का होम ब्लॉग डालूंगा। हाँ मेरे चैनल पे आएगा गाइस वो लोग आते हैं लोग डाल रखे हैं, मनदीप नाम से आईडी है, मनदीप बॉय मनदीप बॉय से नाम से लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। और मैंने ये टावर का ब्लॉग डाल रखा है। और गांव और कॉलोनी का भी डाल रखा है इसमें। हाँ हमारे गाँव साइड वो खेतों के पार ना गाइस कॉलोनी भी है, गोविंद कॉलोनी। और भाई हमारे यहाँ पे यूपी भी पड़ता है, जो यमुना के पार है। जमुना का भी एक दिन व्लॉग दिखाएंगे। अभी आपको होली का व्लॉग दिखाएंगे, और अभी और कल परसों एक और व्लॉग आएगा। होली का जरूर आएगा गाइस, होली का देखना, फनी व्लॉग होगा। आपको ये वाला व्लॉग अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना भाई। सो गाइस हैप्पी तो आया नहीं था, और एक और ब्लॉग डालेंगे उसमें आ गया हैप्पी। हैप्पी और हरप्रीत भी हमारे दोस्त है, तो उसके हैप्पी नाम से हम आपका मिलाएंगे हम। दोनों से कल मनाएंगे। आज रात को मिलाएंगे। आज रात तो गाइस हम पहुंच चुके गांव में, अभी जा रहे हैं, हमने गुरुद्वारे भी जाना है। इसलिए हम घर जा रहे हैं। उसके बाद गुरुद्वारे जाएंगे, वो भी हम डालेंगे वीडियो। जाकर मत्था टेक के आपको ब्लॉग दिखाएंगे शाम का, रात का। अंधेरा पड़ चुका है थोड़ा थोड़ा। देख सकते हो आप, ऊपर दिखा कैमरा। गाइस लाइटें जल चुकी हैं। हमारा गाँव है, गाँव में हमारे साथ सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना। हम गाइस आपको खेत दिखा दिया, अब हम इधर आ रहे हैं गाँव में। तो एक तो रात हो गई, हमारे गाँव में चोर दिल्ली में बच्चे भी बहुत चोरी हो रहे हैं। तो थोड़ा संभल के भाई, दिल्ली में रहते हो तो फ्लड हो। नहीं तो भाई बच्चा उठा लेंगे। मुखियो भाई बहुत कमाल गाड़ी है भाई। गाइस नीचे देखो कितना पानी है गाइस। पानी पानी है, सड़क का अभियान चल रहा है अभी, तो सड़कें बंद हुई हैं हमारे गांव की, बन चुकी है बहुत सारी। और गाइस जादूगा फोटो दिखाइए, जादूगा हमारे गले में सो गाइस ये गुरुद्वारा देख रहे होगे आपको, बहुत बड़ा
अंदर ले जाकर दिखाएंगे आपको। गाइस हम लोग अभी गुरुद्वारे भी जाएंगे। गुरुद्वारा दिखाते हैं आपको, चलते गुरुद्वारा में हमारा खाएंगे। फोटो दिखाओ भैया, हमारा फोटो दिखाओ। ये हमारा दोस्त है भाई दिच्ची सिंह, इसका असली नाम रियल नेम इसका गुरविंदर सिंह। बच्चे देखो, ये देखिए फोटो लूट रहे, कार्टून लूट रहे, देखिए गाइस कैसे बंदे हो रहे हैं, देखो इतने लड़ाई होगी गाइस, लड़ाई लड़ाई होगी। तो गाइस हमने दुकान पर भी जाना है, अभी सामान लेके आना, फ्री लेने जाना है गाइस। अभी आ रहे हैं फ्री लेने आपके लिए। ये रहा हैप्पी के घर, कुछ देख ही लोग, पहले भी आए थे हम यहाँ पे और इधर से जाएंगे हम। उसकी मम्मी कह रही वो भाई कर रहा है, अभी उसको छोड़ना तो इसलिए हमने नहीं छोड़ा। वो भाई स्कूल का होमवर्क कर रहा है। कल आपको मिलाएंगे हैप्पी से और हरप्रीत से। ये रहा हरप्रीत का घर, ऊपर देख रहे होगा। बुखार है, कुछ दिन हो गया। वो गेम तो खेलता हम गेम हैप्पी, वो हरप्रीत तो वो है बुखार हो रहा है इसीलिए वो आया नहीं। तो हैप्पी तो उसके बता रहे पेपर चल रहा है, पढ़ाई कर रहा है। हमारे तो गाइस पेपर खत्म होने वाले, लास्ट 2 पेपर रह गए, 2 रह रहे। एक गाइस आज और हम एक लोग साथ पेपर का। करके आए हैं, साइंस का पेपर करके आए गाइस। साइंस का पेपर था, आपको बताया था हमने सुबह जब जा रहे थे स्कूल। और चेहरा पड़ चुका बहुत ज़्यादा अब। गाइस गली की लाइटें जली नहीं है गाइस। गाइस ये हमारे फेमस टिक्की वाले, गोलगप्पे वाले, पानी पूरी वाले, देख सकते हो कैसे। नाम तो गाइस यही आता है। ये भाई ये बिंदर की दुकान थी, देख सकते यहाँ पे गाइस जागरण हुआ था। गाइस अब दुकान जा चुके हैं, ये ले लेते हैं। तो गाइस हमने पनीर ले लिया और अब जाएंगे हम घर। घर पे पनीर बनेगा। तो गाइस हमने पनीर ले लिया गाइस, जा रहे हैं अब घर जाने के बाद हम गुरुद्वारे जाएंगे। ठीक है गाइस, घर पहुंच के आपको दिखाते हैं। तो गाइस हम जा रहे हैं अभी गुरुद्वारे, आपको दिखाएंगे। गुरुद्वारा और आपको जा रहे हैं, ये देखो बाहरली साइड से दिखा दो। ये देख सकते हो, पहले भी आपको हमने दिखाया। ये भाई बैक गेट है इसका। आगे से भी दिखाएंगे, दुकान पे गए थे पर चूक के दिखाया नहीं था। जा रहे हैं अब। गाइस अब हम लोग आ गए गुरुद्वारे से। तो आई होप आपको वो आज का व्लॉग अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय।